हाय फ्रेंड, मैं डॉक्टर अजय श्रीवास्तव, आपका मेरे इस चैनल में स्वागत है। आज हम बात करेंगे बेसिलाइनम का। बेसिलाइनम का यूज़ जनरली ट्यूबरकुलोसिस में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ट्यूबरकुलोसिस के ट्रीटमेंट में बेसिलाइनम का यूज़ हमेशा से हुआ है होम्योपैथ में। तो बेसिलाइनम का यूज़ ट्यूबरकुलोसिस के अलावा और कौन कौन कंडीशंस में ज़्यादा यूज किया जाता है, जैसे ब्रोंकोरिया में आप यूज़ कर सकते हैं, डिस्पोनिया में आप यूज़ कर सकते हैं, या रिस्पायरेटरी प्रॉब्लम्स जितने भी आपको लंग्स से प्रॉब्लम्स हैं उसको आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत जल्दी आपको सर्दी जुकाम हो जाता है तो वैसे कंडीशंस में भी आप बेसिलिनम का यूज़ कर सकते हैं। आगे अभी के कंडीशंस में रिंग वॉर्म बहुत ज़्यादा फेमस हो गया है, बहुत जल्दी क्योर नहीं होता है, तो वैसे कंडीशंस में भी आप बेसिलिनम का यूज़ कर सकते हैं। ये आपके रिंग वॉर्म को काफ़ी हद तक कंट्रोल करती है। तो हम आगे बढ़ें उसके पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, आपको इस वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब ऑप्शन दिखेगा, कृपया लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि हम आप तक होम्योपैथ से रिलेटेड वीडियो पहुंचाते रहें। फ्रेंड्स, जनरली होता क्या है कि बेसिलिनम का यूज़ ट्यूबरकुलोसिस में होता है, लेकिन ट्यूबरकुलिनम का भी यूज ट्यूबरकुलोसिस में होता है और दोनों में अंतर है। दोनों में अंतर होने की वजह से दोनों के सिम्टम्स अलग अलग हैं। तो अगर ट्यूबरकुलोसिस डायथेसिस है, यानी जिसके हेरिडिटरी ट्यूबरकुलिनम का इतिहास रहा है, तो उनको ट्यूबरकुलिनम देना चाहिए, यानी ट्यूबरकुलोसिस का हिस्ट्री रहने पे आप पहले ट्यूबरकुलिनम का ही यूज़ करें। लेकिन अगर कोई व्यक्ति ऐसा है जिसको हिस्ट्री ट्यूबरकुलोसिस का नहीं मिल रहा है और उसके बावजूद भी उसको ट्यूबरकुलोसिस का पेशेंट वो हो चुका है, यानी ट्यूबरकुलोसिस का इन्फेक्शन उसको हो रहा है, तो वैसे कंडीशंस में आपको बेसिलिनम का यूज़ करना बहुत ज़रूरी होता है। आगे इसके हम बात करें तो बेसिलिनम का यूज जो बूढ़े लोग होते हैं जिनका कफ जल्दी बाहर नहीं निकलता है, बहुत जल्दी जिनको ठंडा लग जाता है, वैसे कंडीशंस में भी आप बेसिलिनम 1 ml का यूज 5 बूंद आधा कप पानी में डालकर सप्ताह में एक बार लेंगे। धीरे धीरे आपका जो वीजिंग ऑफ चेस्ट है, यानी सीने में जो कफ बन रहा है, वो काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाएगा और आपको सांस लेने में भी काफ़ी हद तक राहत मिलेगी। इसके अलावा बेसिलिनम हमारे पल्मोनरी सर्कुलेशन को काफ़ी हद तक कंट्रोल करता है, जिससे क्या होता है कि सफोकेशन इन नाइट, जिनको रात में अगर आपको बहुत ज़्यादा सफोकेशन होता है, आप सोते हैं तो ऐसा लगता है कि सांस आपकी बंद हो जाएगी, ऐसे पेशेंट अक्सर मिलते हैं जो रात में इस वजह से नहीं सो पाते हैं कि उनको ऐसा महसूस होता है कि उनकी सांस बंद हो जाएगी। वैसे कंडीशंस में आप बेसिलिनम का यूज़ कर सकते हैं। ये सफोकेशन ऑफ नाइट की बहुत ही बेस्ट मेडिसिन है। इसको 5 बूंद आधा कप पानी में डालकर बेसिलिनम 1 ml सिर्फ 3 दिन में एक बार आपको लेना है, कम से कम 1 हफ्ता तक, उसके बाद आपको छोड़ देना है। धीरे धीरे आपके सफोकेशन को काफ़ी हद तक ही इम्प्रूव कर देती है। आगे अगर हम बात करें तो टार्टर ऑफ टीथ, आपने देखा होगा कि दांतों में हल्का हल्का सफ़ेद जैसा आपके किनारे किनारे लग जाता है, जिसके वजह से क्या होता है, मसूड़े हल्के ढीले हो जाते हैं, पाइरिया की शिकायत होने लगते हैं, दांत ढीले होकर गिरने लगते हैं। और अगर उसके साथ गंध है तो आप बेसिलिनम का यूज़ कर सकते हैं। ये टार्टर ऑफ टीथ को काफ़ी हद तक क्लियर करती है। अब जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसमें आपको बेसिलिनम को यूज़ कर सकते हैं, वो है ऐसा व्यक्ति जिसको बार बार ठंडा लग जाता है। आपको पूरे समाज में 2-3 तरह के लोग अक्सर मिलेंगे, जिनको किसी को बहुत ज़्यादा गर्मी बर्दाश्त नहीं होता है तो किसी को ठंडा बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। वैसे ही पेशेंट मिलता है बेसिलिनम का जिसको ठंडा बर्दाश्त नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, ऐसा कंडीशंस में ठंडा बर्दाश्त होना अलग चीज़ है, लेकिन बेसिलिनम का जो पेशेंट होता है उसको ठंडा लग जाता है। जैसे ही वो थोड़ी देर के लिए बाहर गया तो उसको ठंडा लग जाएगा। आपको बेलाडोना में भी मिलेगा, लेकिन ठंडा लगने के बाद बेलाडोना में उत्ताप होना शुरू होता है, सर दर्द होना शुरू होगा, फीवर आना शुरू होगा। बेसिलिनम के पेशेंट को सर दर्द नहीं होगा, बेसिलिनम के पेशेंट को सर्दी जुकाम खांसी होगी और फिर वो सर्दी जुकाम खांसी जल्दी ठीक नहीं होगा। यही परफेक्ट और रेड लाइन सिम्टम्स बेसिलिनम की है। आप बेसिलिनम को उस कंडीशंस में यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा उसको यूज़ करने का तरीका यही है कि आप बेसिलिनम 200 लेंगे और रोज़ सुबह 5 बूंद आधा कप गर्म पानी में डालकर सुबह सुबह खाली पेट लीजिए। धीरे धीरे आपका ठंडा लगने की जो बीमारी है वो काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो जाएगी। आगे अगर हम लोग बात करें तो जिसको बहुत ज़्यादा सर दर्द होता है, ऐसा महसूस होता है कि दर्द सर में बहुत
अंदर से उठ के आ रही है, बहुत ज़्यादा भारीपन है और ऐसा लगता है कि सर पूरा एकदम टाइट होकर रखा है, तो वैसे कंडीशंस में भी आप बेसिलिनम का यूज़ कर सकते हैं। बेसिलिनम सिर्फ महीने में एक बार आप 5 बूंद आधा कप पानी में डाल कर लीजिए, धीरे धीरे आपका ये सिम्टम्स काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो जाएगा। उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो बेसिलिनम के को आप 200 के पोटेंसी में ऑब्स्टिनेट कॉन्स्टिपेशंस में ले सकते हैं। अगर आपका लैट्रिन क्लियर नहीं हो रहा है, आपको बहुत जल्दी सर्दी जुकाम हो जाता है, लैट्रिन क्लियर नहीं होने के वजह से आपके जो फ्लैटस होते हैं यानी जो गैस छूटता है, हवा खुलती है, उसमें बहुत ज़्यादा गंध होता है। अक्सर लोग उसमें सोराइनम यूज़ कराते हैं, लेकिन फ्रेंड्स उसको सोराइनम के अपेक्षा आपको तब बेसिलिनम यूज़ करना होता है जब पेशेंट रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से भी परेशान है, यानी कि उसको सर्दी जुकाम बार बार लग जा रही है। और वैसे कंडीशंस में अगर गैस्ट्रिक का प्रॉब्लम्स होता है तो आपको बेसिलिनम फर्स्ट मेडिसिन साथ निकल के आती है जो आपको उस समय देना चाहिए। इसके बाद अगर मैं आपको बात कर रहा था रिंग वर्म की, आज के समय में बेसिलिनम का यूज रिंग वर्म में बहुत अच्छा रिस्पांस देता है, चाहे वो आपके थाई का रिंग वर्म हो, चाहे वो नेक रीजन का रिंग वर्म हो। अगर आपका रिंग वर्म ठीक हो जा रहा है लेकिन फिर फैल जा रहा है तो वैसे कंडीशंस में आप बेसिलिनम लीजिए। ये आपके पूरे बॉडी की सेंसिटिविटी यानी ससेप्टिबिलिटी को काफ़ी हद तक इम्प्रूव करता है और बार बार रिंग वर्म होने की कंडीशन से काफ़ी हद तक आपको इम्प्रूव दिलाता है। आगे हम लोग बात करेंगे बेसिलिनम का वे लोग भी यूज़ कर सकते हैं जिनको पिट्रियासिस वेसिकुलर्स की शिकायत है, जैसे चेहरे पे या गर्दन पे हल्का हल्का सफ़ेद दाग हो जाता है, सफ़ेद कंडीशंस में होने लगती हैं। वैसे लोग भी पिट्रियासिस वेसिकुलर्स के कंडीशंस में जिसमें खुजली नहीं हो और उससे कोई प्रॉब्लम्स नहीं है, बस ऐसा दिखता है कि सफ़ेद हो रहा है, तो वैसे कंडीशंस में आप बेसिलिनम का 1 ml का पोटेंसी ही हफ्ता में एक बार लीजिए, धीरे धीरे आपको काफ़ी हद तक राहत मिल जाएगा। अगर आपके आँखों में जो लीड है, आई लीड, आँखों के पलकों में अगर एक्जिमा हो गई है तो आँखों के पलकों की एक्जिमा को काफ़ी हद तक इम्प्रूव करता है बेसिलिनम। बार बार उसमें पलकों में खुजली हो रही है, बाल झड़ रहे हैं आँखों के पलकों की, तो वैसे कंडीशंस में आप बेसिलिनम को ले सकते हैं। बेसिलिनम आप 200 पोटेंसी में लेंगे, 5 बूंद आधा कप पानी में डालकर सुबह सुबह खाली पेट लें। 15 दिन आप लेंगे, धीरे धीरे आपको इम्प्रूवमेंट मिलना शुरू हो जाता है। खास करके आप बेसिलिनम को वो लोग भी ले सकते हैं जिनको बार बार टॉन्सिलाइटिस होती है यानी सर्दी जुकाम होता है, उसके बाद पेशेंट टॉन्सिलाइटिस के शिकार हो जाते हैं यानी उनके टॉन्सिल्स में सूजन हो जाता है, सर्दी हो जाती है, खांसी हो जाती है, तो वैसे लोगों को बेसिलिनम महीने में एक बार 5 बूंद आधा कप पानी में डाल कर लेना चाहिए। धीरे धीरे उनको टॉन्सिलाइटिस की भी प्रॉब्लम काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो जाएगी। आगे आप बेसिलिनम को ऐसे लोगों के लिए भी ले सकते हैं जिनका गर्दन का जो भाग है यानी गर्दन की जो ऑर्गन है, ग्लैंड है, अगर गर्दन की ग्रंथि फूल जाती है, बड़ी हो जाती है और आप कोई भी बहुत सारी दवा करा लिए लेकिन कोई वर्क रिस्पांस नहीं दे रहा है, कोई मेडिसिन काम नहीं कर रही है, तो वैसे कंडीशंस में भी आप नेक के इनलार्जमेंट वाले ग्लैंड में 5 बूंद आधा कप पानी में डालकर 200 यानी बेसिलिनम आप 200 लेंगे और 200 पावर में 5 बूंद आधा कप पानी में डालकर सुबह सुबह खाली पेट लेंगे। धीरे धीरे आपको काफ़ी हद तक इम्प्रूवमेंट मिलने लगेगी। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे पेशेंट मिलते हैं जिनको सुबह उठने के बाद छींक आना शुरू होता है तो वो बंद नहीं होता है, तो ऐसी कंडीशंस में आप बेसिलिनम 1 ml को 3 दिन यानी हर तीसरे दिन आप बेसिलिनम 1 ml को लें, धीरे धीरे आपको काफ़ी हद तक इम्प्रूवमेंट मिल जाएगी। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे पेशेंट हैं जो रात में सो नहीं सकते हैं, रात में सोने से उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है। जब पहला एक उदाहरण मैंने आपको बताया कि सफोकेशन होता है, सफोकेशन के साथ साथ कभी कभी उनको घबराहट जैसा भी होना शुरू हो जाता है, तो वैसे कंडीशंस में भी आप बेसिलिनम का यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी हद तक रिस्पांस मिलता है। आगे बेसिलिनम का यूज आप ब्रोंकाइटिस की बीमारी में भी यूज कर सकते हैं। जब आपके सीने में कफ बन रहा है लेकिन आप उसको निकाल पाने में सक्षम नहीं हैं, तो वैसे कंडीशंस में आप बेसिलिनम लेंगे तो उससे फ़ायदा ये होगा कि बेसिलिनम कफ बनने ही नहीं देगा और धीरे धीरे जो कफ बना है उसको निकालने के लिए आप एंटीम टार्ट 30 में एक मेडिसिन आती है, आप एंटीम टार्ट 30 को दिन में 3 बार ले लीजिए। धीरे धीरे आपका ये जो कफ नहीं निकलने की कंडीशन से वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। इसके बाद अगर आप बात करें तो कंजेशन ऑफ द लंग्स में भी बेसिलिनम का यूज
इसके अलावा आप बेसिलाइनम को यूज फीवर में भी कर सकते हैं। अक्सर आप देखेंगे कि जिनके गर्दन की ग्रंथियाँ फूल कर कड़ी हो गई है और अगर उनको फीवर आ रहा है तो वैसे कंडीशंस में आप बेसिलाइनम 200 को ले सकते हैं। बेसिलाइनम 200 को 5 बूंद आधा कप पानी में डालकर सुबह सुबह सिर्फ खाली पेट देंगे तो धीरे धीरे उनकी ग्रंथि भी नॉर्मल हो जाएगी और उनके फीवर काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो जाएगी। अक्सर लोग उसमें एंटीबायोटिक यूज़ कर देते हैं जिससे कि और ग्रंथि कड़ी हो जाती है और केस काफ़ी हद तक ख़राब हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आप थोड़ी सी जागरूक रहें, थोड़ी सी समझदारी से काम लें। अगर गले की ग्रंथि बार बार फूल जा रही है, सूजन हो जा रहा है और उसके वजह से फीवर आ रहा है तो आप एक बार बेसिलाइनम ज़रूर लें। इसके अलावा अगर हम बात करें, ऐसे बहुत सारे युवा मिलते हैं जिनको पिंपल्स हो जाते हैं और पिंपल्स बहुत ज़्यादा होता है जिसके वजह से पिंपल्स कभी कभी बड़ा होकर घाव बनने लगता है। तो उस घाव यानी ऐसे पिंपल्स जो घाव में बदल जाएं, उस पिंपल्स को नहीं निकलने देने की क्षमता सिर्फ बेसिलाइनम में है। बेसिलाइनम उस पिंपल्स को काफ़ी हद तक इम्प्रूव करती है। जो एड्रेनलिन हार्मोन होती है वो हमारे बॉडी का काफ़ी हद तक मेंटेन करती है जिससे कि नया पिंपल्स और नहीं निकलता है। अगर आगे हम बात करें इसका टीथ में यानी दांतों में, तो जनरली बेसिलाइनम का जो बच्चा होता है यानी ऐसे बच्चे जो रात में दांतों को बजाते हैं, किटकिटाते हैं, वैसे कंडीशंस में भी आप बेसिलाइनम का यूज़ कर सकते हैं। अक्सर लोग उसमें सीना का यूज़ करते हैं लेकिन सीना का यूज़ आपको रिस्पांस नहीं देगा। तो बेटर होगा कि आप अगर सीना से रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो आप एक बार बेसिलाइनम 200 पोटेंसी में वीक में एक बार ज़रूर दें, 100% आपको रिजल्ट मिलेगी। और लास्ट कंडीशंस अगर हम बात करें तो ऐसे व्यक्ति जो सुबह उठने के बाद उसको खांसी होने लगती है और मुंह पूरा भर जाता है तो वैसे कंडीशंस के लिए भी आप बेसिलाइनम का यूज़ कर सकते हैं। आप बेसिलाइनम 1 ml लें और दिन में एक बार, धीरे धीरे काफ़ी हद तक आपको इम्प्रूवमेंट मिलना शुरू हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कोई भी सवाल अगर आपको पूछना है तो आप मुझसे लाइव क्लिनिक पूछ सकते हैं 12 से 1 के बीच में। थैंक्स अ लॉट।